देखो भाई, ये ओंकारेश्वर का रोड है, यहाँ से इधर जाने का। यहाँ पर सुबह सुबह रोज तोते खाने खाते थे, हम रोज जाते थे देखते थे। तो पर आज किसी ने कुछ ऐसा खाना खिला दिया कि सारे तोते मर गए भाई। देखो, ये देखो ओंकारेश्वर के पुल के पास देखो भाई तोते। ये शायद एक ये है। विकास, इसको पानी पिला।